हरे भरे जंगल के बीचों बीच एक छोटी सी खुली जमीन पर एक नन्हा खरगोश रहता था। उसका नाम था चीकू। चीकू बहुत ही प्यारा, भोला और मेहनती खरगोश था। उसे सबसे ज्यादा पसंद थी गाजर। सुबह उठते ही गाजर खाता और रात को सोने से पहले भी गाजर ही चबाता। लेकिन एक समस्या थी। जंगल में गाजर ढूंढना आसान काम नहीं था। कभी गाजरें बहुत गहराई में होती, कभी कोई और जानवर पहले ही उन्हें खोद कर ले जाता। एक दिन चीकू बहुत थक गया। पूरे दिन इधर उधर भागा, पर उसे मुश्किल से 2-3 गाजरें ही मिली। उसने गुस्से में कहा, ऐसा कब तक चलेगा? मुझे रोज गाजर ढूंढने भागना पड़ेगा। अगर अपने घर के पास ही गाजर होती तो कितना अच्छा होता। यही सोचते सोचते उसके दिमाग में एक नई चमक आई। क्यों ना मैं खुद गाजर की खेती करूं? खेती की शुरुआत अगले दिन सुबह सुबह चीकू ने एक साफ और धूप वाली जमीन चुनी। उसने अपनी छोटी सी फावड़ी उठाई और मिट्टी खोदने लगा। उसके कानों से पसीना टपक रहा था, पंजे मिट्टी से सने हुए थे, लेकिन चेहरे पर मुस्कान थी। जंगल के दूसरे जानवर उसे देखकर हंसने लगे। गिलहरी ने कहा, अरे चीकू, तू खरगोश है या किसान? ये खेती वेटी तेरे बस की बात नहीं। कौवा बोला, हाँ हाँ, गाजर उगाना कोई खेल नहीं है। लेकिन चीकू ने किसी की बात पर ध्यान नहीं दिया। उसने मिट्टी को नरम किया, उसमें खाद मिलाई और फिर प्यार से गाजर के बीज बो दिए। हर दिन वह उन्हें पानी देता, उनके पास बैठकर गाना गाता और मन ही मन कल्पना करता, एक दिन यही बीज बड़े बड़े गाजरों में बदलेंगे। मेहनत का फल कुछ दिनों बाद मिट्टी से हरी हरी पत्तियां झांकने लगीं। चीकू खुशी से उछल पड़ा। वाह, मेरी गाजरें उग रही हैं! अब उसका दिनचर्या बदल गया। सुबह उठते ही खेत पर जाता, पौधों को देखता, पानी डालता और धूप से बचाने के लिए पत्तियों के चारों ओर छोटी झोंपड़ी जैसी बना देता। धीरे धीरे गाजरें बड़ी होने लगीं। उनकी पत्तियां हवा में झूमती तो चीकू के दिल में और उम्मीदें खिल उठतीं। अब वह जानवरों की हंसी को अनसुना करके और भी मेहनत करने लगा। दोस्ती की परीक्षा एक दिन तेज धूप पड़ रही थी। चीकू खेत में पानी डालने ही जा रहा था कि रास्ते में कछुआ मिला। कछुए ने कहा, चीकू भाई, मेरी पीठ बहुत जल रही है। क्या तुम थोड़ी देर मुझे तालाब तक पहुंचा दोगे? चीकू ने सोचा, अगर मैं रुक गया तो पौधों को देर से पानी मिलेगा। लेकिन फिर उसने खुद से कहा, दोस्ती सबसे जरूरी है। खेत तो बाद में भी संभाल लूंगा।